हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज जो है HPNLU शिमला का क्लर्क का जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था उसके बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ आपके लिए। तो ये जो टेस्ट हैं ये 10 मिनट का है, जैसा कि सारे टाइपिंग टेस्ट होते हैं। लेकिन इसमें थोड़ी सी चेंजेस ये थी कि ये इसमें कोई सॉफ्टवेयर पे ये टाइपिंग टेस्ट नहीं हुआ। ये जो है आपको कहा गया कि वर्ड पैड पे आपको टाइप करना है। एक पैराग्राफ दे दिया, एक पेज दे दिए गए थे, 2 थे एक्चुअली वो पेज। तो वो आपको दे दिए गए हैं, आपको उसमें से टाइप करना है। ना इसमें कोई टाइमर चल रहा था, तो टाइमर वो आपको लास्ट में बता देंगे कि अभी सिर्फ 2 मिनट रह गए या 1 मिनट रह गया है। तो वो आपको अपने हिसाब से टाइप करना पड़ेगा। बाकी जो इंस्ट्रक्शंस थी वो ये आपके सामने हैं, आप पढ़ सकते हैं। इंस्ट्रक्शन में कुछ खास नहीं था, बस ये था कि आपको जो है पहले जो वर्ड पैड की फ़ाइल थी उसको रीनेम करके अपने नाम से करना था। उसमें सबसे पहले लिखना था रोल नंबर अंडरस्कोर करके अपना नाम लिखना था। फिर यही चीज़ें आपको अंदर जब आप अपना नोट पैड खोलोगे तो उसमें भी आपको यही लिखना है। सबसे पहले ऊपर नाम लिखना है, उसके नीचे आपको रोल नंबर लिखना है। फिर जब वो आपको कहेंगे कि अब आप टाइपिंग शुरू कर सकते हैं, फिर आपको पेपर से देख के वो सब कुछ उसमें टाइप करना है। तो कृपया ध्यान रखिएगा। तो कई बार ऐसा हो सकता है कि किसी के दिक्कत आए कि उसने पेपर जो है कीबोर्ड के नीचे रखा था, तो वो गलती से लास्ट वाली लाइन लिखना भूल गया और अगले पेज पे चला गया। तो ऐसी गलती आप ना करें, इसलिए मैं आपको ये पहले बता देता हूँ। बाकी जो टाइपिंग पैराग्राफ था वो कुछ ऐसा था, आप देख सकते हैं। ये ज़्यादातर इसमें लीगल टर्म्स यूज़ हुई है, जैसे कि ये लॉ यूनिवर्सिटी में ज़्यादा यूज़ होती हैं ऐसी चीज़ें। जैसे कि आप देख सकते हैं डिफेंडेंट, प्लेंटिफ, तो ये खसरा, खतौनी, ये ऐसी चीज़ें इसमें बहुत ज़्यादा हुई है। और इसमें काफ़ी सारे न्यूमेरिक्स भी थे, जैसे कि 10/14, 1991, 92, 0 to 8 विश्वा। तो ऐसी चीज़ें बहुत यूज़ हुई है, तो इससे कई बार स्पीड जो है थोड़ी डाउन हो जाती है। तो आप देख लेना पॉज करके ये कैसा आया था, ये अब आप देख सकते हैं। तो ये टोटल 533 वर्ड्स थे। तो अब आपके लिए ऑल द बेस्ट, जिनका एग्ज़ाम कल है। दूसरी एक बात और बता देता हूँ कि 140 स्टूडेंट ये एक दिन में बुला रहे हैं, जिसमें कि 35 एक शिफ्ट में को बुलाया जाएगा, तो 4 शिफ्टें बनेगी आपकी। तो रोल नंबर वाइज बन रही है। तो बाकी जैसे ही आप एंटर होंगे, सबसे पहले आपका रजिस्ट्रेशन कह लो या आपका नाम लिखा जाता है, आपका पर्पज़ लिखा जाता है और साइन वगैरह, टेम्परेचर चेक होएगा। उसके बाद आपको वेटिंग रूम में बिठाया जाएगा 10-15 मिनट। तो करीब रफली 10, सवा 10, साढ़े 10 के बीच टाइपिंग टेस्ट शुरू हुए थे। फिर आपको एक एक करके अंदर बुलाया जाएगा, 35-35 करके। फिर जब आपको अंदर ले जाया जाएगा, फिर आपको ये पेज दे दिया जाएगा टाइप करने के लिए। तो ज़्यादा कुछ नहीं है, बस आपने हड़बड़ाना नहीं है।